स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। अभी हम अफ्रीका के गांव में है। यहाँ पे हो गया अभी बारिश, देख सकते हैं सामने नदी बह रहा है गाइस, नदी। तो बारिश हो गया, मौसम तो काफ़ी खतरनाक हो गया है, अभी भी हो ही रहा है। बारिश हो रहा है। मोबाइल बेकारी हमारा घर में कितना पानी भरल है, तो देख रहे हैं टुईनी भर। भगवान के लइका